Hello students and dear parents, welcome back to our e-learning classes. I am teacher of JCS and Vipra. Today I am going to teach you subject English class UKG. Students, आज हम कैनरी लर्निंग इंग्लिश बुक रीड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, ये आपका UKG का बुक है. ओके स्टूडेंट्स, ओपन योर बुक. कॉन्टेंट्स 1 से लेके 18 तक आपके ये चैप्टर्स हैं. ओके स्टूडेंट्स, आज हम वॉवल्स यू रीड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, ये आपका लास्ट वॉवल्स है. जैसे कि हम अभी तक आपको ए ई आई ओ वॉवल बता चुके हैं. आज ये लास्ट वॉवल यू समझाने जा रहे हैं. ओके स्टूडेंट्स, साउंड ऑफ वॉवल यू. यू का फोनिक साउंड है आ. यू का फोनिक साउंड है आ, छोटा आ. ओके, जैसे कि हम किसी वर्ड को बोलते हैं तो उनमें से साउंड क्या आता है, यू का, लेकिन उसका साउंड आ होता है. आ का फोनिक साउंड जो होता है वह आ होता है, आ. ओके, ठीक है बच्चों. जैसे कि हम कुछ वर्ड्स लिखते हैं जिनमें यू का उपयोग होता है. ओके, HUT हट, NUT नट, CUT कट, BUT बट. तो आप जब ये वर्ड्स बोल रहे होते हैं, बोल के देखिए हट, तो इसमें साउंड कौन सा आ रहा है, आ का, हट. SUT हट, आ. नट, तो इसमें साउंड आ का आ रहा है. ओके, CUT कट, BUT बट, JUG जग, BUG बग, MUG मग, DUG डग. ओके, रन, RUN रन, तो कौन सा साउंड आ रहा है, आ का. ओके, नट, NUT नट, BUT बट, SHUT सट. तो देखिए इसमें जो साउंड हमारे वर्ड्स बोलने में आ रहा है वो आ का आ रहा है. तो यू का फोनिक साउंड है आ. ओके, रीड अलाउड. चलिए रीड करते हैं हम. लेट्स गो स्टार्ट. ए कप, ए कप, एक कप. ओके, CUP कप. ए पप, PUP पप, ए पप, पप यानी पपी, पपी यानी कुत्ते का बच्चा. ओके, ए टब, टब में पानी भर के रखते हैं ना, टब, TUB टब. ए पप, इन ए टब, ए PUP पप, IN इन, A TUB टब, पपी टब के अंदर है. ओके, ए जग, एक जग. ओके स्टूडेंट्स, JUG जग. RUG रग, ए रग. ए हट, HUT हट, हट मीन्स झोपड़ी. ए रंग, इन ए हट, ए रंग, RUN रंग, IN इन, A HUT हट, रंग हट के अंदर है. ओके स्टूडेंट्स, ये हमारे वर्ड्स हैं जो इनमें वोवल यू का प्रयोग किया गया. जहाँ जिस वर्ड में यू का, जैसे कि कप, ये वर्ड हमारा है, इसमें यू का प्रयोग किया गया है, तो इससे हम आसानी से पहचान सकते हैं कि हमारा वोवल्स कौन सा है. तो यू का प्रयोग किया गया है हर वर्ड में, तो ये हमारा यू वोवल्स है. ओके, सम मोर वर्ड्स. MUD मड. ओके, MUD मुड. चलिए आप भी हमारे साथ रिवीजन कीजिए. ओके स्टूडेंट्स, MUD मुड, FBUS बस,
CUT cut, SUN sun, NUT nut, FUN fun, GUN gun, NUN none। ओके, देखिए इसमें भी यू का प्रयोग किया गया है ना, यू लगा करके ही इस वर्ड को कंप्लीट किया गया है। कंप्लीट द वर्ड्स यूजिंग द वोवेल यू। यहाँ देखिए, यहाँ पे पिक्चर्स दिए हुए हैं, बग, कप, मग, नर्स, बुल, बल्ब, पर्स, ड्रम। ओके, तो इसी तरह से यहाँ पे हमने एक कंप्लीट करके बताया आपको। बग, बग एक कीड़ा होता है रेड कलर का। ओके, यहाँ देखिए फर्स्ट लेटर बी बना हुआ है और लास्ट जी। हमने यहाँ कंप्लीट करके आपको बताया है यू, BUG बग। ओके, CUB कब, शेर का बच्चा। MUG मग, नर्स, NURSE नर्स, NURSE नर्स, BULL बुल, BULB बल्ब, PURSE पर्स, DRUM ड्रम। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आया आपको कि जब हमें पहचानना है कि यू वोवेल्स को हम कैसे पहचानेंगे। यू वोवेल्स को जिस वर्ड में यू का प्रयोग किया गया है तो हम आसानी से पहचान सकते हैं कि वो यू वोवेल्स है। ओके, तो अपने चैप्टर को, वर्ड्स को रीड कीजिए, रीड करते हुए वर्ड्स को कंप्लीट कीजिए अपनी बुक को, और राइट करते हुए हमारे नंबर पे वीडियोस बना करके प्लीज़ सेंड कीजिए। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।